मार्बल। हेलो फ्रेंड्स, कीमत सर यानी वेलकम बैक योर चैनल। तो आज हम आए हैं मार्बल लेने के लिए। तो थोड़ा सा सामान कम पड़ गया तो अभी इसीलिए मार्बल लेने के लिए आए हैं। तो अभी ये जो मार्बल पड़ा हुआ है, पत्थर जो पड़ा हुआ है, इसका प्राइस क्या है, इसकी क्या क्वालिटी है, वो हम अंदर जाके आपको बताएंगे। और ये कितने रेट में मिल रहा है तो हम बताने में आएंगे, तो वीडियो के साथ बने रहें। जितना भी मार्बल पड़ा हुआ है यहाँ पे, ये घर को बनाने में काम आता है, या फिर सीढ़ियों पे लगाने के लिए, या फिर ग्राउंड फ्लोर पे या ऊपर या नीचे आराम से इसको लगा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बल्कि में पड़ा हुआ है ये सामान, पहले वगैरह भी पड़ी हुई हैं उधर। तो इसके प्राइस भी बताते हैं आपको, क्या प्राइस है और इसकी क्वालिटी क्या है, सब कुछ हम पूछते हैं। वो देखिए जो बढ़िया से बढ़िया भी रखा हुआ है, फिनिशिंग वाले भी हैं। बहुत ही अच्छे कलर हैं इसके। ये देखिए, ये लेंथ ही बहुत बड़ी है, इसको काट काट के लगाएंगे मेरे को लग रहा है। कटिंग में भी पीस आते हैं और सीधे दूसरी साइड से भी आते हैं। बड़े बड़े पीस इनको काट के लगाना पड़ता है। वो सब काम तो लेबर कर लेती है, कारीगर जो करते हैं वो लगा लेते हैं इनको। हमें ये मार्बल चाहिए 80 से 75 फुट तक चाहिए। भाई क्या प्राइस है इसका, क्या रेंज है इसकी? 1 मिनट रेंज बताइए, मेरे फॉलोअर को जानना है। इसकी कितनी 10 फुट है, कितनी है ये? या ज़्यादा होगी? 8.5 फुट बना हुआ, 8.5 फुट है लंबाई। एक काम करो, 2 पूरी कर दो, एक आधी कर दो। ये 2 पूरी दे दो और एक ये वाला दे दो, अंदर वाला। ये हो गया आपका। ये 3 सॉलिड दे देता हूँ आपको। ये तीन इसका जो 65 रुपये फुट से स्टार्टिंग होता है, स्क्वायर फुट के हिसाब से चलती है। ये अलग अलग है सारा, हर एक अलग अलग चीज़ का अलग अलग प्राइस है। 60 रुपये भी है किसी का 70 रुपये भी, किसी का 80 भी है, क्वालिटी के हिसाब से। वीडियो अच्छी लगी होगी, जिन्होंने भी अपने घर का काम करवाना है तो लुधियाना में आ सकते हैं, या फिर आपके घर के नियर बाय होगा, नियर बाय कोई भी मार्बल की दुकान होगी, वहाँ से आप खरीद सकते हो कि कितने रुपये फुट, स्क्वायर फुट के हिसाब से चल रही है। तो आप लोग भी अपने घर का काम करवाएं और वीडियो को सपोर्ट करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल के साथ बने रहें और सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू।